दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक अहम टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो वो टॉपिक है वूपिंग कफ। इस वीडियो में हम जानेंगे कि वूपिंग कफ क्या है, इसके काजेज़ क्या है, इसके सिम्टम्स, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट क्या है। तो इन सब को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि वूपिंग कफ किसे कहते हैं। वूपिंग कफ एक कंटेजियस बीमारी है, यानी एक शख्स से दूसरे शख्स में आसानी से फैल सकती है। वूपिंग कफ अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से लाहक होती है। वूपिंग कफ को पर्टोसिस भी कहा जाता है और उर्दू ज़बान में इसे काली कांसी कहते हैं। इस वूपिंग कफ की इंक्यूबेशन पीरियड 7 से 10 दिन तक होता है। वूपिंग कफ उम्र के किसी भी हिस्से में हो सकती है। वैक्सीन तैयार होने से पहले काली कांसी को बच्चों की बीमारी समझा जाता था। अब काली कांसी बुनियादी तौर पर ऐसे बच्चों को मुतासर करती है जो वैक्सीन का कोर्स मुकम्मल नहीं कर चुके, और इन नौजवानों और बालगों को भी मुतासर करती है जिनकी क़ुव्वत मुदाफ़त काफ़ी कमज़ोर है। पर्टोसिस यानी काली कांसी से बचने का बेहतरीन तरीका ये है कि वक्त पर वैक्सीनेशन हो जाए। जानते हैं कि वूपिंग कफ यानी काली कांसी के असबाब क्या है, यानी काजेज़ क्या है। तो काली कांसी एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की वजह से होता है जिसको बॉर्डिटेला पर्टोसिस कहते हैं। जब कोई मुतासरा शख्स खांसता है या छींकता है तो जरासीम से लदी छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स यानी बूंदें हवा में फैल जाते हैं, और ये बूंदें आसपास मौजूद शख्स के फेफड़ों में जा सकते हैं सांस लेने के साथ। अब जानते हैं वूपिंग कफ के सिम्टम्स के बारे में, यानी इसके अलामात क्या है। वूपिंग कफ के दौरान छींकें बहुत ज़्यादा आती है और इस दौरान नाक भी बहती है। तेज़ बुखार का आ जाना, खांसी और पानी भरी आंखें और आंखों का सुर्ख हो जाना शामिल है। इसके अलावा थकावट महसूस करना, के का आना, नाक का बंद होना, चेहरे का रंग नीला या सुर्ख पड़ जाता है, और मरीज़ जब सांस लेता है तो इस दौरान वूप जैसी आवाज़ निकलती है। तो इसी वजह से इसे वूपिंग कफ का नाम दिया गया है। बच्चों में अगर इस बीमारी का बरवक्त इलाज नहीं किया जाता तो कुछ कॉम्प्लिकेशन यानी पेचीदगियाँ पैदा हो सकती है। यानी बच्चों में नमूनिया हो सकता है, बच्चों का सांस कुछ देर के लिए बंद हो सकता है, बच्चे को दौरे भी पड़ सकते हैं और दिमाग को भी इससे नुकसान पहुंच सकता है। अब आते हैं वूपिंग कफ यानी काली कांसी की तशख़ीस की तरफ कि इसकी तशख़ीस कैसे की जाती है। काली कांसी की तशख़ीस इसके अलामात की बुनियाद पर की जाती है। इसके अलावा वाइट ब्लड सेल्स काउंट के ज़रिए से भी मालूम कर सकते हैं। नोज़ या थ्रोट स्वाब कल्चर के ज़रिए से भी इसकी डायग्नोस की जाती है, और चेस्ट एक्सरे की मदद से मरीज़ की सांस की नाली की सूजन और फेफड़ों में फ्लूइड की मौजूदगी भी चेक कर सकते हैं। आते हैं वूपिंग कफ की ट्रीटमेंट की तरफ कि काली कांसी का इलाज क्या है। अगर बच्चों को ये अलामात हैं जो मैं पहले बता चुका हूँ तो इसे डॉक्टर से मायना करवाएं और डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन पर अमल करें। इस बीमारी के इलाज के लिए जो एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं, जो काफ़ी मौसर भी है अगर वक्त पर दिए जाएं, तो वह एंटीबायोटिक्स हैं क्लेरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन। तो इन तीनों एंटीबायोटिक्स में से कोई एक मरीज़ को दे सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की मुख्तसर वीडियो। इसके अलावा अगर जहन में कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।